सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। आज फिर से मैं लेके आया हूँ आपके लिए अपने रॉयल इनफील्ड बुलेट स्टैंडर्ड BS6 की एक और वीडियो। तो आज की जो ये वीडियो है ये हमारे बुलेट के साउंड पे होने वाली है। आज मैं थोड़ी ज़रा खुली जगह में आया हूँ ताकि बुलेट का साउंड जो है वो अच्छे से आए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे बुलेट में जो है लॉन्ग पंजाब बड़े मुंह वाला जो है साइलेंसर लगा हुआ है। बैंड पाइप हमने चेंज नहीं की है, बैंड पाइप ओरिजिनल ही है। तो सबसे पहले मैं आपको बुलेट की जो है लुक दिखा देता हूँ। इस साइड से देख सकते हैं कितनी अच्छी और प्यारी सी लुक आ रही है, और आगे से भी दिखाता हूँ मैं आपको। ये देख सकते हैं आप। पुल पे आया हूँ मैं आपके लिए जो साउंड बताने के लिए कि इसकी साउंड कैसे खोले में ज़्यादा अच्छे से पता लगेगा। तो चलिए फिर इसको स्टार्ट करते हैं और आपकी साउंड सुनाता हूँ। सो गाइस, जैसा कि आपने बुलेट की साउंड सुनी ली होगी, तो कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको साउंड कैसी लगी। लॉन्ग पंजाब बड़े मुंह वाला साइलेंसर आपको कैसा लगता है। और अभी तो इसमें एलॉय भी डलवाने हैं, उसकी वीडियो भी मैं आपके लिए जो लेके आऊँगा। और आप भी ज़रूर बताइएगा कि आपको बुलेट के किस किस चीज़ पे वीडियोस देखना अच्छा लगता है। उस हिसाब से मैं आपके लिए वीडियोस ज़रूर बनाऊँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको साउंड कैसी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए मेरे ब्लॉग देखते रहिए, और गाइस पूरा ब्लॉग देखा करिए, लाइक कमेंट और शेयर जरूर कीजिए करिए। तो जैसे कि आप इसकी लुक देख सकते हैं गाइस, बस इसमें अब एलॉय चेंज करने के लिए रह गए हैं, वो भी बहुत ही जल्द कर लेंगे। और अगली हेडलाइट भी चेंज कर लेंगे बहुत ही जल्द। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में गाइस, तब तक के लिए बाय। लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।